आज मैंने एक पोयम की है। तुमसे कौन बात कर रहा है? मैं अपना पोयम पढ़ रहा हूँ। ओम श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। मुझ दुखी दरिद्र को तुम सुख सुविधा में हद से हंसाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। मेरे पास हो ब्राबस मर्सिडीज जी वैगन और मेरे पास हो कैनवर्थ के 300 ट्रक। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मेरी मिनी कूपर भेजना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मेरी मिनी कूपर भेजना। तुम 109 130 मिलियन डॉलर मेंशन दिलाना। तुम 109 130 मिलियन डॉलर मेंशन दिलाना। मैं सबसे धोखा खाया हूँ, बस तुम पर विश्वास अड़ाया हूँ। मैं सबसे धोखा खाया हूँ, बस तुम पर विश्वास अड़ाया हूँ। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको हरिभक्त बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको जग हसाई से बचाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको जग हसाई से बचाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको हरिभक्त बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हंसाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हंसाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हंसाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट दिलाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट दिलाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट दिलाना। अब एक बार और पढ़ते हैं। ओम श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। 10 मार्च 2082 और ऐसे क्या डेट है? 30/11/2025। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। मुझ दुखी दरिद्र को तुम सुख सुविधा से हंसाना। मुझ दुखी दरिद्र को तुम सुख सुविधा से हंसाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। मेरे पास हो ब्राबस मर्सिडीज जी वैगन। मेरे पास हो ब्राबस और मर्सिडीज जी वैगन। मेरे पास हो बुगाटी शिरॉन। मेरे पास हो बुगाटी शिरॉन में और मेरे पास हो कैनवर्थ के 300 ट्रक। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मेरी 200 मिनी कूपर भेजना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मेरी 200 मिनी कूपर भेजना। तुम 109 130 मिलियन डॉलर मेंशन दिलाना। तुम 109 130 मिलियन डॉलर मेंशन दिलाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। मैं सबसे धोखा खाया हूँ, मैं सबसे धोखा खाया हूँ, मैं सबसे धोखा खाया हूँ, बस तुम पर विश्वास अड़ाया हूँ, बस तुम पर विश्वास अड़ाया हूँ। मैं सबसे धोखा खाया हूँ, बस तुम पर विश्वास अड़ाया हूँ। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। ओ मेरे भोले बाबा, मेरी शादी आईरीन से कराना। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। मालिक, तूने मुझे चिंता दी, फिर चिंता हरण तुम ही हो। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको अरबपति बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको हरिभक्त बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको जग हसाई से बचाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको जग हसाई से बचाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको हरिभक्त बनाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हटाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हटाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको सुख सुविधा से हटाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट दिलाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट दिलाना। ओ मेरे भोले बाबा, तुम मुझको प्राइवेट जेट